कैप्सुलाइटिस रोटेटर कफ मसल्स में पेन हो रहा है और वो पेन हाथ तक जा रहा है, स्कैपुलर रीजन से होते हुए हाथ तक जा रहा है। तो आज हम उनका एक सेशन लेंगे और उसमें उनका जो स्कैपुला में पेन हो रहा है और मसल्स को रिलीज़ करेंगे। तो अभी मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए ये पेशेंट को जो यहाँ से पेन स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से पेन हो रहा है ना आपको? यस। हाँ, देखिए आप पेशेंट को कितना पेन फील हो रहा है। ये ट्रिगर पॉइंट है, यहाँ से कहाँ तक पेन हो रहा है आपको? हाथों में आ रहा है हाथ पे पेन ना? हो मैं रहा यहाँ प्रेस कर रहा हूँ, देख सकते हैं आप, ये पेन हाथों तक आ रहा है।